बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम मोहम्मद अली ज़की है। मैं 10 पादा आदरा से ताल्लुक़ रखता हूँ और मैं जिम लगाता था तो मेरी कमर से पेन निकली। उसके बाद मेरी डिस्क स्लिप हो गई थी, तो कुछ अरसे के बाद मेरी राइट लेग में पेन होने शुरू हो गया। उसके बाद मैं काफ़ी हॉस्पिटल्स में गया, चेक करवाया। उसके बाद 2 साल गुजर गए, मुझे आराम नहीं आया। तो मुझे डॉक्टर साहब को किसी ने बताया कि डॉक्टर साहब इलाज करते हैं, ये नया इलाज है। तो इधर से मुझे मतलब 2 दिन मैंने 4 सेक्शन करवाए। उसके बाद अभी मैं ठीक हूँ और बस अभी 3 मंथ मैंने रिलैक्स करना है, बेड रेस्ट है मेरी। उसके बाद बिल्कुल मैं 100% ठीक हो जाऊँगा। और आप भी आएँ, यहाँ पे नया इलाज है और आप भी जल्द अच्छे हो जाएंगे इंशाल्लाह।